ऊपर तो जाने राज खलते हैं ऐसा कूलर समझी तक खलते हैं। चेक करो ये देसी जगाड़ चलाई था क्या किताब है। ये फ्रिज नहीं है ऐसी, ये फ्रिज है इसी लगी दो टूटियाँ ठीक है। इधर ना पैप पैत के फिर तो खड़िया इसी वो पीछे लाया इसी पैप इसी डायरेक्ट सीधा पानी से भी जैसी फ्रिज है। ये सिस्टम तक पूरा जब जागने फ्रिज ही था लाई गया तो पानी सही ठंडा ठीक है। ऐसे करो पानी इस फ्रिज है सही ठंडा पानी इसना। ये फ्रिज चलना ही रहना तो कौन क्या बनना है सही ठंडा लगा पानी पूरा पानी तता हो जाना तो इसमें तता नहीं होगा क्योंकि फ्रिज है इसी जितना गया उसी तो फिर उतना जैसे ठंडा हो जैसे फिर वापस तो यह फ्रिज वाकई है जी कागड़ा टाउन तो निकले छोड़ जरा बाजार जो दो जंप पड़े न उसने तो अग्गे छोड़ो तो इस तरह छोड़ो तो मीरपुर वाली साइड तो कागड़ा टाउन वाली साइड को छोड़ो दो जंप जैसा पड़े उस तो अग्गे छोटा एक मस्जिद है बनती मस्जिद ने विच फ्रिज लगे है जी माशाल्लाह सही ठंडा पानी है इधर सही जिसके आए ठंडा सही ठंडा बर्फ वाल पानी है तो ठंडा इस वजह तो ही है कि हर वेले छाम रहनी है छाम है तो ठीक है तो ठंडा तो रहना तो हर वेले फ्रिज ऑन रहना है इस वजह तो सही ठंडा पानी रहना इसमें। सिटी को नाल है गट लाई पे सो तो सामने पार है पंप है ये सो लेना इस कूलर को थोड़े फ्रिज को लोग आज में आवे पेट्रोल पंप है करवानी वाले चेक करो इधर आ गया बेड़े बदे हुए चेक करो बेड़े दादा चेक करो इन्हें जने लून रखे है इतने राची है निमका नठिया लगे क्या रेट है उस्ताद ये खिटा 3 रुपये किलो ये बसार ने एक काला नमक है ये पीठिया नमक है ठीक है इन्हों को सा ये पीठिया क्या रेट है पीठिया 40 रुपये किलो है तो ये काला नमक 100 रुपये किलो तो बसार 600 है बसार 600 रुपये किलो तो हल्दी 400 रुपये किलो तो भाई राठिया उस फ्रिजा नाला ने एक और फ्रिजा लगे इत्थे ही वो पंपू पारली साइड है पंपू रारली साइड है मोड़ा बिचा लगे ठिया ऐतक फ्रिज ये है तो इतना तो क्लीयर फ्रिज दिसना दांत बदे हुए